ऑफिस के पार्किंग लॉट की खामोशी रात के अंधेरे में और गहरी लगती है। सब सो रहे हैं, पर मैं अपनी बाइक के साथ एक नई सुबह ढूंढने निकल पड़ा हूँ। इंजन की हल्की सी गूंज, जैसे अंधेरे में एक दोस्त साथ चल पड़ा हो। धीरे धीरे मैं इस खोखली खामोशी को पीछे छोड़ता हूँ। चलो थोड़ा खींच लेते हैं, तो मैप लगाना पड़ेगा। अभी तो मैप लगाया नहीं। सड़क सामने पड़ी है, काली, सूनी, और मंजिल अभी भी राज बनकर छुपी है। मैं रुकता हूँ, मैप खोलता हूँ। एक स्क्रीन रोशनी देता है, एक रास्ता दिखाता है, पर असली सफ़र स्क्रीन पर कभी नहीं मिलता। फिर से चल पड़ता हूँ, न जाने कहाँ, न जाने क्यों। सिर्फ इतना जानता हूँ कि हर अंधेरा एक नई कहानी की शुरुआत होता है।